कुछ साल पहले उत्तराखंड की केदारनाथ यात्रा पर गए श्रद्धालुओं के लिए वो दिन किसी दुस्वप्न से कम नहीं था। जून 2013 की रात अचानक बादल फटा और देखते ही देखते पहाड़ों से पानी और मलबे की धारा गांवों और मंदिर तक पहुंच गई। मंदिर के आसपास खड़े हजारों लोग चीख पुकार मचाते हुए सुरक्षित जगह ढूंढने लगे। रामेश्वर, जो हर साल दर्शन करने आते थे, उस दिन अपने परिवार के साथ थे। मलबे का तेज बहाव देखकर उन्होंने तुरंत अपने बच्चों को एक ऊंची चट्टान पर चढ़ा दिया और पत्नी का हाथ कसकर पकड़ लिया। घंटों तक सब भय में डूबे रहे। जब सुबह हुई तो चारों ओर सिर्फ बर्बादी और खामोशी थी। रामेश्वर का परिवार बच गया, लेकिन उन्होंने अपनी आंखों से कई जिंदगियों को खत्म होते देखा। उस दिन के बाद उन्होंने तय किया कि जीवन के हर पल को आभार और संवेदनशीलता के साथ जीना है।